मेरिट्स हमारे पीरियड्स एंड ग्रुप्स हो गए थे, राइट राइट डाउन पीरियडिक क्लासिफिकेशन ऑफ एलिमेंट्स, राइट We already discussed about the periods and groups. Any doubt in that one? Characteristics all clear in case of the periods as well as in case of group. Raghav, clear? What is the size of atom in case of the period? Raghav? What is the size of atom in case of period? बताने को बोलो. Size of atom in period. Explain. हाँ जी बाय इन द सेम शेल इट विल अट्रैक्ट द इलेक्ट्रॉन्स टुवर्ड्स इटसेल्फ. ठीक है, व्हाट इज द चेंज इन द लाइक मेटालिक करैक्टर इन केस ऑफ द ग्रुप, मेटालिक करैक्टर इन ग्रुप एंड नॉन मेटेलिक करेक्टर डिक्रीज. ठीक है, ऐसे बना लो. चलो पहले एक ये चीज बनाओ. ठीक है, व्हाट आई एम शोइंग इधर हमारे हैं पीरियड्स और नीचे क्या शो कर रही हूँ ग्रुप्स. बनाओ जरा. लिखो इस पे तीन करेक्टर्स लिख लो. साइज ऑफ एटम डिक्रीज इधर इंक्रीज, मेटालिक करैक्टर इन पीरियड्स डिक्रीज इधर इंक्रीज. ठीक है, नॉन मेटालिक करैक्टर इधर. ठीक है जी, बाकी दो तीनों करेक्टर्स वो हैं वैलेंस इलेक्ट्रॉन वैलेंसी एंड नेचर ऑफ ऑक्साइड, वो आपको याद. ठीक है, डिक्रीज डिक्रीज इंक्रीज, साइज ऑफ एटम, मेटालिक करेक्टर, नॉन मेटालिक. हाँ, अगर ना भी आएंगे देन अगेन यू हैव टू राइट डाउन एट लीस्ट द सेम रीजन की व्हाई यू आर सेइंग दिस. ठीक है, ओके, आगे लिखो. अब लास्ट टॉपिक है मेरिट्स ऑफ द मॉडर्न पीरियोडिक टेबल. Merits of क्या है merits अमृत? Merits है वो modern की है, that is the merit for the Mendeleev. मेंडेलीव की मेरिट थी, दैट इज द मेरिट ऑफ द मेंडेलीव. हाँ बोलो. दैट इज मेंडेलीव, वो मेंडेलीव की है, वो मेंडेलीव की मेरिट थी ना, ही लेफ्ट द प्लेसेस. हाँ, इट इज द यू कैन राइट मॉडर्न पीरियोडिक टेबल इज बेस्ड ऑन एटॉमिक नंबर which is the fundamental property of the elements. Write down the first merit. ये ignore मत करना. Sometimes they ask the 3 month question, यही आ जाता है. Ignore मत करना. Modern periodic table is based on
atomic number. Which is the most fundamental property of element? वो एडवांटेज है, वो एडवांटेजेस है, बताती हूँ. फंडामेंटल प्रॉपर्टी राइट डाउन दिस वन. हाँ जी ध्रुव राइट डाउन द सेकेंड. हाँ वो वेन उसको दैट इज नॉट कम्स अंडर दिस मैरिट. नो डाउट वो मैरिट है बट वो क्या था उसकी प्रॉब्लम्स को सॉल्व करने का वे बताया. That is not like this. Apo now these days, why we are using this for modern periodic table? That we have to write down. So write down the second point. Likho bache. Modern periodic table help us to understand. It help us to understand why elements are. It helps us to understand why elements. It helps us to understand why elements in a group show similar chemical property. Elements in a group show similar वो explanation थी अमृत. That is the explanation ki why Mendeley periodic table discarded and why we are opting this one. That was the explanation of that. Hanji bete. Haan, tabhi similar chemical properties in groups and period likh lo. Ki unko kis base pe rakha gaya to ab humare liye easy ho gaya. Ki why elements are arranged according to the similar chemical properties. According to the groups and periods, हमने क्यों arrange करे? ठीक है. Third लिखो इसका merit लिखो third. हाँ जी लिख सकते हैं but we will write down कि it explain the periodicity in the properties of elements. Periodicity बताया था कि when the elements they repeat itself after a regular interval of time. मतलब इतने time के बाद ये चीज आई. Lithium के बाद इतने time के बाद एक period के बाद like ये एक हमारे character आया that is similar to the lithium. Third लिखो it explains. Write down the third point. It explains the reason for periodicity, reason for it explains the reason for periodicity in properties of elements. Then write down the fourth point. Write down fourth point. It tells us why elements and the properties of elements are repeated after 2, 8, 18, 32. क्यों हमारा वो 2 n square का formula use हुआ यहां से पता लगा. It explains why elements are repeated. Why elements are repeated after 32.
ठीक है जी, क्लियर है? अब बताओ एडवांटेजेस ऑफ पीरियोडिक टेबल. मैंने मॉडर्न नहीं बोला, आई एम सेइंग एडवांटेजेस ऑफ पीरियोडिक टेबल. एडवांटेजेस क्या है? हाँ, पहला यही हो गया कि एलिमेंट्स जो है स्टडी ऑफ केमिकल जो है केमिकल्स इट विल बी इजी विद द हेल्प ऑफ द पीरियोडिक टेबल. क्वेश्चन लिख लो एडवांटेजेस ऑफ पीरियोडिक टेबल. हाँ जी जसलीन, थिंक सो देयर इज नो डीमेरिट. इसका कोई डीमेरिट नहीं है बिकॉज वी एट प्रेजेंट ऑल्सो यूजिंग द सेम पीरियोडिक टेबल. व्हाट आर द एडवांटेजेस ऑफ पीरियोडिक टेबल? एडवांटेज ऑफ पीरियोडिक टेबल मीन्स अगर ये चार्ट लगा है आपके पास तो इसका आपको क्या एडवांटेज है? इसका क्या है? प्रॉपरली अरेंज है, ओके, इजी टू लर्न, ओके. हाँ, प्रिडिक्शन नहीं है, प्रॉपर्टीज. यू कैन सिस्टमेटिक अरेंजमेंट ऑफ एलिमेंट्स, इजी टू कैरी. पीरियोडिक टेबल हम इजी टू कैरी कर सकते हैं, easy to remember because it is arranged according to the characters, similar characters in the groups and the period. Easy to it is easier to learn, like the elements in its position. Position ko learn karna easy hai. Characters we can easily learn according to this, see their position. Easily hum remember kar sakte ki these are the alkali metal, these are having the one valency. These are halogens, so ye sare hi halogens are, these are having minus one valency. It's easy to learn the characters of the most of the elements that is present in the periodic table. Or, haan ji? Easily learn ho jati hai. Or advantage. Raghav, kya bola aapne? We can also, as the Amrit was saying, ki production, yahan pe you can write, कि prediction of those elements will also be done on the basis of their position in the periodic table. कि later on, whenever the elements will be discovered, these are having the same properties of this one. यहां से है. और it's a best teaching aid. आपके पास सामने periodic table पड़ा है, you can easily learn, easy to carry है. आप carry करके कहीं पे भी जाके periodic table से you can easily tell us कि कहां पे कौन कौन से elements है. These are the advantages of the periodic table. ठीक है जी. हाँ जी ध्रुव, अनम्यूट योर सेल्फ ध्रुव. नहीं, यस ध्रुव, अनम्यूट योर सेल्फ बेटा. मैम प्रॉपर पोजीशन फॉर हाइड्रोजन एंड आइसोटोप्स. हाँ वही कह रही हूँ, प्रॉपर पोजीशन ऑफ ऑल द एलिमेंट्स आर देयर, इजी टू रिमेम्बर द कैरेक्टरिस्टिक ऑफ ऑल द एलिमेंट्स ऑन द बेसिस ऑफ देयर पोजीशन, प्रिडिक्शन ऑफ दोज एलिमेंट्स व्हिच वर नॉट डिस्कवर्ड एट दिस टाइम ऑल्सो, क्योंकि अभी भी नीचे हमने पूरी एक सीरीज छोड़ी हुई है. इज इट क्लियर? दीज आर द मेरिट्स और द एडवांटेजेस ऑफ द पीरियोडिक टेबल. इजी टू लर्न, सिस्टमैटिक स्टडी, एज वी आर कीपिंग द पल्सेस इन दैट. हम अपने घरों में भी वी आर कीपिंग द पल्सेस एट वन प्लेस, वेजिटेबल एट वन प्लेस, तो वी कैन इजीली आइडेंटिफाई कहां पे क्या पड़ा है. ठीक है, तो वही व्हाट एक्चुअली इज देयर अरेंजमेंट ऑफ दीज थिंग्स. तो इन दिस केमिस्ट्री एलिमेंट्स आर अरेंज्ड. ठीक है, क्वेश्चन बताओ एक दो. हाँ जी ऋषित, अनम्यूट योर सेल्फ. ऋषित मैम, यहाँ पे ये आ सकता है कि इट हेल्प्स अस टू लोकेट एनी एलिमेंट ऑफ एनी प्रॉपर्टी वी वांट. बिल्कुल बिल्कुल आ सकता है, बिल्कुल आ सकता है. चलिए हाँ जी, ये देखो अब क्वेश्चंस बताओ मुझे. केमिकल रिएक्टिविटी इंक्रीज इन केस ऑफ द मेटल्स, क्योंकि मेटल्स में क्या है, डिस्टेंस इंक्रीज इजिली लूज, रिएक्टिविटी डिक्रीज इन केस ऑफ नॉन मेटल्स, क्योंकि पहले फ्लोरीन जल्दी रिएक्ट करेगा एज कंपेयर टू द आयोडीन. ठीक है, तीन एलिमेंट्स हैं. कल वाला क्वेश्चन रिपीट कर रही हूं, एक्स वाई जेड ऐसे ही बता दो मुझे. In which period and in which group it belongs? बताओगे? पहला वाला किस period को belong कर रहा है? मैंने सिर्फ electronic configuration लिखी. किस कैसे? Periods, how we can identify? बच्चा, मैं again and again I'm saying 5 marks में यही question पिछली बार था.
दे जस्ट आस्क यू कि राइट डाउन दिस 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 थिंग्स लाइक उनके फैमिली लिख दो, उनके ये लिख दो, जस्ट अ 5 मार्क क्वेश्चन, यहीं पे आपने कम कर लोगे। ध्यान से देखो, वन एलिमेंट फर्स्ट पीरियड, कितने एलिमेंट, दो सेकेंड पीरियड, कितने थर्ड पीरियड, जितने मेंबर्स हैं उतना उसका घर है, उतना ही उसका पीरियड है, राइट? ये फर्स्ट पीरियड हो गया, सेकेंड एंड थर्ड। अब ग्रुप कौन सा है? कैसे? कैसे अमृत? बट हाउ वी विल चेक द ग्रुप? बाय द वैलेंस इलेक्ट्रॉन। टू क्या है? शेल इज कंप्लीट, है वैलेंस इलेक्ट्रॉन इसके बाहर, फिर ये कौन सा ग्रुप हुआ? क्योंकि शेल कंप्लीट है। अगर आपके पास यहाँ पे 2, 8 है तो भी ये 18th ग्रुप को बिलोंग कर रहा है। अगर यहाँ पे 8 है, मतलब अकेला 2 है, दैट मींस उसका शेल कंप्लीट है। 2 ही इलेक्ट्रॉन होते हैं पहले शेल में, वैलेंस इलेक्ट्रॉन नहीं है, तो विच पीरियड इट ग्रुप इट बिलोंग्स? 18th ग्रुप, क्योंकि इसका शेल कंप्लीट है। ठीक है, ये 18th ग्रुप को कर रहा है। एंड 2, 6 वाला 16, ये 12 है, किससे बीच में? ये सेकेंड ग्रुप। 3 से 12 तक नहीं करने, 3 to 12 नहीं करने हमने, ठीक है? 12 तो वैसे ही नहीं है, तो ये विच ग्रुप इट बिलोंग्स आ गया। क्लियर है बेटे? रजे क्लियर है? पक्का बच्चे? सीरियसली 1-1 मार्क के ये क्वेश्चन है। आफ्टर दैट ये कैन आस्क यू कि X बिलोंग्स टू विच फैमिली, नेम। 5 मार्क्स में केस स्टडी की फॉर्म में दे आस्क लाइक दिस क्वेश्चन। हमने क्यों बनाया क्लास में? विच फैमिली इट बिलोंग? फैमिली नोबल गैस, एल्कलाइन अर्थ मेटल। एक क्वेश्चन और करो, थर्ड शेल में 18 होते हैं, लेकिन आपके पास 2 केसेस ऐसे हैं जिसमें आपने 8 करने हैं, पोटेशियम एंड कैल्शियम, वो एक्सेप्शन है। आपके 20 एलिमेंट्स में 2 ऐसे एलिमेंट्स हैं जिनके थर्ड शेल में आपने 8 इलेक्ट्रॉन्स करने। हाँ, पोटेशियम एंड कैल्शियम 2, 8, 8, 19 और 20, ये 2 आपके पास एक्सेप्शन है। बाकी अदरवाइज इन थर्ड शेल अकॉर्डिंग टू द फार्मूला 2n स्क्वायर 18 एलिमेंट्स इलेक्ट्रॉन्स आर देयर, 2, 8, 18, 18, 32। ठीक है, क्लियर है? अच्छा एक क्वेश्चन और बताओ, ठीक है, ये एक क्वेश्चन है, इसमें वो पूछ रहे हैं, इन द फॉलोइंग सेट ऑफ एलिमेंट्स वन एलिमेंट डज नॉट बिलोंग टू द सेट, सेलेक्ट इट एंड एक्सप्लेन व्हाई इट डज नॉट बिलोंग, व्हाट डज इट मीन? हम मास नंबर फॉलो कर रहे हैं इन द मॉडर्न पीरियोडिक टेबल, आर वी फॉलोइंग द मास नंबर? व्हाट वी विल डू? Because that is the noble guess है वो। Why it does not belong? क्योंकि 10 हो गए, वो belong किसको कर रहा है? 18th group को। 18th group is what? Noble guess।
इनमें से कौन सा इस इनको मतलब नहीं सेम कर रहा पीरियड की बात. हाँ वी कैन सी विद द पीरियड आल्सो वी कैन सी वी कैन जस्टिफाई कि व्हाई वी आर सेइंग. ठीक है वैसे भी देखा जाए तो 1 2 3 थर्ड पीरियड एंड सेकंड. एक रीजन ये भी हो गया, एक हो गया नोबल गैस है, ऑक्टेट कंप्लीट है. टू रीजंस आर देयर पीरियड्स एंड सेकंड इज द नोबल गैस.